तो फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इन्फिनिक्स स्मार्ट 5S में या फिर किसी और मॉडल में आप यहाँ पे अलार्म रिंगटोन चेंज कैसे कर सकते हैं। तो अलार्म रिंगटोन अगर अपनी पसंद का लगाना है तो इसके लिए जब आप सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इस टाइप से सेलेक्ट कर लेंगे और नन पे क्लिक कर देंगे तो साइलेंट हो जाएगा आपका अलार्म, ठीक है। और यहाँ पे ऐड अलार्म रिंगटोन पे जब क्लिक करेंगे तो आपको डाउनलोडेड सॉन्ग्स मिलेंगे। अगर इस टाइप का नहीं मिल रहा है, इस टाइप का मिल रहा है तो यहाँ पे आपको 3 डॉट पे जाना है। डाउनलोड पे जाके कोई सा भी एक जो गाना है वो आप पिक कर लेंगे और यहाँ पे वो गाना पढ़ लेंगे कि हाँ वही वाला गाना है। तो उसके सामने आपको ये ग्रीन कलर का कर देना है और ओके कर देंगे तो गाना आपका सेट हो चुका है अलार्म का। तो इस टाइप से आप यहाँ पे अलार्म साउंड चेंज कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।